अस्सलाम वालेकुम जी। फ़ारूकी एग्रीकल्चरिस्ट के साथ ये देखें हमारा फील्ड जो तैयार किया जा रहा है चावल की बुआई के लिए। ये इधर वाला जो हिस्सा आपको इस वक्त मैं दिखा रहा हूँ क्लोज़ में, यहाँ पर कुछ और करेंगे। और ये जो आपको पनीरी नज़र आ रही है, इसके पीछे वाला जो हिस्सा है वो इंशाल्लाह ताला हम यहाँ पर चावल लगा रहे हैं। इस तरफ हम कुछ चारा लगा लेंगे ताकि हमारी ज़रूरत पूरी होती रहे।